अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है? ठीक है जी। आज हमारे पास प्रोडक्ट आई है, डैनियल का स्पीकर है ब्लूटूथ। ये बहुत अच्छी कंपनी है डैनियल। तो अभी हम इसे ओपन करेंगे और देखते हैं इसमें क्या चीज़ है, वो हम आपको दिखाते हैं और इसकी बेस वगैरह भी हम आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। देखिए जी, बहुत प्यारी इसकी पैकिंग हुई है और बहुत अच्छी चीज़ बनी हुई है। जी, पैकिंग बहुत ज़बरदस्त हुई है इसकी। ये देखें जी, ये अंदर में ये चीज़ है इसकी। ये एक स्पीकर, ये इसके साथ कनेक्ट जी मोबाइल वायर भी है और चार्जर भी है इसके साथ। और अभी हम इसे ओपन करेंगे। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत प्यारी लुक बनी है जी। ये देखें जी। और ये ऑन होगा, ये इधर से हमने ऑन किया और अभी इसे हम कनेक्ट करेंगे। कनेक्ट करके फिर हम आपको बताते हैं। और माशाल्लाह बहुत प्यारी चीज़ बनी हुई है। अभी हम इसे मोबाइल के साथ कनेक्ट करेंगे। The Bluetooth device is connected successfully. कनेक्ट हो चुका है और अभी हम इधर से कोई भी साउंड लेंगे। और हमने इधर से कोई भी साउंड लेना है, साउंड लेकर इसे हम चलाएंगे। जी, बहुत प्यारा इसकी बेस है। ये देखें जी,
अभी हम इसी के साथ अपनी वीडियो का मौजू मुकम्मल करते हैं। और चीज़ तो आपने देख ली है, बहुत अच्छी चीज़ है। और जिस भाई ने ऑर्डर करना हो वो हमें कमेंट्स में बता सकता है। ओके, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।